बनना चाहते हैं, एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें। कठुआ कांड, जिसने मानवता को शर्मसार करके रख दिया था और इंसान होने पर सवाल खड़ा कर दिया था। वहीं एक तरफ जहां इस तरह की वारदात पर लोग इंसाफ की मांग कर रहे हैं, तो उन्हीं में से कोई ऐसा होता है जो सिर्फ अपने चेहरे पर मानवता का नकाब पहनकर आवाज उठाता है और उसके अंदर वही दरिंदगी चलती रहती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कठुआ गैंगरेप कांड में सामाजिक कार्यकर्ता और वकील तालिब हुसैन की, जिसने जम्मू कश्मीर में कठुआ रेप केस और हत्या मामले में न्याय की मांग के लिए आंदोलन का नेतृत्व किया था, लेकिन अब उन्हीं पर घरेलू हिंसा का आरोप लगा है। आपको बता दें, यह आरोप किसी और ने नहीं बल्कि उन्हीं की पत्नी ने दहेज को लेकर के प्रताड़ित करने पर लगाया है। इस बात का खुलासा एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हुआ है। तालिब की पत्नी नुसरत बेगम ने पुलिस से कहा है कि उसके पति ने उसे दहेज के लिए शारीरिक रूप से प्रताड़ित किया है। अब सवाल ये उठता है कि एक तरफ तो मासूम परी पर हुए अत्याचार को लेकर के इंसाफ की गुहार लगाई गई थी, तो वहीं अपने ही घर में इस तरह की वारदात को अंजाम दे रहे हैं। ऐसे में साफ है कि जो लोग ज्यादा इंसाफ की मांग करते हैं उनके अंदर दरिंदगी भरी होती है। ऐसे लोग सिर्फ और सिर्फ इंसानियत का नकाब और समाज को कलंकित। SPN 9 न्यूज रूम की रिपोर्ट। Start your career with us.